करो स्टार्ट। करो बंद। करो स्टार्ट। करो बंद। करो स्टार्ट। तो दोस्तों आ जाइए हमारे पास में मारुति स्विफ्ट। गाड़ी के अंदर फॉल्ट एक छोटा सा है, लेकिन समस्या बड़ी है। माइलेज बहुत कम है और पिकअप की समस्या है। इंजन में कड़क साउंड है और जो अर्जेंट पिकअप रहता है वो अर्जेंट पिकअप नहीं आ रहा है। तो देखते हैं, इसमें फॉल्ट कोड कुछ भी नहीं आ रहा है इसके अंदर। तो ये फॉल्ट कोड कुछ भी नहीं है, नो ट्रिपल कोड है। गाड़ी हम स्टार्ट कर रहे हैं, लेकिन लाइव डाटे में भी हमें समझ में नहीं आ रहा है, क्योंकि एक वाटर टेम्परेचर और एक फ्यूल टेम्परेचर, इसकी रीडिंग से हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि काई की दिक्कत है। लेकिन फ्यूल टेम्परेचर और वाटर टेम्परेचर भी हमारा ओके है, लेकिन फिर भी हम जो इस टाइप का जो फॉल्ट आता है तो वो ज़्यादातर उससे बनता है, अपना फ्यूल फिल्टर बॉडी से। तो फ्यूल फिल्टर बॉडी चेंज करके देखते हैं, इसकी अलग से सॉकेट लगा के देखते हैं कि हमारी समस्या खत्म हो रही है नहीं। बढ़िया प्रोपर। करो बेटा, बंद करो। करो स्टार्ट। करो बंद। करो स्टार्ट। पूरा सस्पेंशन कराना है। करो बंद। करो स्टार्ट। अरे देख लूंगा यार। अरे सॉकेट निकालो, सॉकेट निकालो। करो बंद करो। करो स्टार्ट। करो बंद करो। करो स्टार्ट। लगाओ सॉकेट। चलो वहीं की वहीं एटना पे भी बोल रहा हूँ, वहीं से भी जा रहा है एक बार। करो स्टार्ट। करो बंद। करो स्टार्ट। करो बंद। करो स्टार्ट। तो ये दूसरी बॉडी डाल रहे हैं हम, क्योंकि फ्यूल टेम्परेचर जो सेंसर रहता है वो हमारा बॉडी के अंदर ही इनबिल्ट रहता है, तो इसको अलग से चेंज नहीं कर सकते। तो फ्यूल फिल्टर बॉडी चेंज करते हैं और देखते हैं। कर स्टार्ट। कर बंद कर। कर स्टार्ट। कर बंद कर। कर स्टार्ट। कर बंद कर।